मैंने जितना बोलना था मैंने बोल दिया है, मैंने स्टैंड लिया है, तो खत्म हो गई बात। लेट्स स्टिक टू द इवेंट प्लीज। हां सुनना है, आप कुछ ऐड करना चाहेंगे इसमें? किस में? आई फील आई एम ग्लैड दैट पीपल आर कमिंग आउट एंड टॉकिंग अबाउट इट बिकॉज इट्स हाई टाइम। और कोई बात कर रहा है तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनका साथ देना और उनका उनको सुनना। तो मुझे लगता है कि आई एम रियली ग्लैड दैट दे आर कमिंग आउट एंड टॉकिंग अबाउट ऑल दिस। Tanushree Dutta recently she accused veteran actor Nana Patekar of sexual misconduct on the sets of a movie. I want to ask especially Amir and Amit ji, I want to ask your reaction. Also, she revealed a lot of other truths about the film industry. Firstly, I want to know your reaction on accusing Nana Patekar, a veteran actor like Nana Patekar, of sexual misconduct. Sir, na to mera naam Tanushree hai aur na hi Nana Patekar. कैसे उत्तर दूं आपके सवाल के? वेल आई थिंक विदाउट नोइंग द वेरासिटी ऑफ समथिंग और द डिटेल्स ऑफ समथिंग आई डोंट थिंक आई कैन कमेंट ऑन इट। इज नॉट राइट फॉर मी आइदर वे टू कमेंट ऑन इट। बट आई वुड लाइक टू से दैट व्हेनेवर समथिंग लाइक दिस डज हैपन इट्स अ रियली सैड थिंग। नाउ वेदर दिस हैज हैपेंड एंड यू नो दैट इज फॉर पीपल टू इन्वेस्टिगेट, यू नो आई डोंट थिंक वी कैन कमेंट ऑन दैट। महिलाओं के बारे में हम जब भी बात करते हैं, देखा है हमने आप बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन इन दिनों बॉलीवुड में कुछ ऐसा चल रहा है जिसको लेकर आपसे सवाल पूछना चाहेंगे। तनुश्री दत्ता ने नाना पाटेकर पर कई आरोप लगाए हैं, और सलमान आपको नहीं लगता कि इंडस्ट्री से होने के नाते आप लोगों को इस पर रिएक्ट करना चाहिए? क्योंकि वैसे हम देखते हैं इंडस्ट्री से हमेशा वुमेन एम्पावरमेंट की बात की जाती है। आई एम नॉट अवेयर ऑफ दिस माय डियर। इफ आई एम अवेयर ऑफ दिस let me understand what is happening. Even for the earlier question, I've been here, I don't know what he's talking about, but I'm sure the legal team will handle that. And for what you are saying, if we will see what is going on, okay, I'm not aware of what you're talking. Thank you, ma'am. Thank you. इतना कुछ बोलना चाहूँगा। सबसे please request है कि इस host का dignity maintain करें। And this is an event up. Which event have you come from, madam? सलमान आप हमेशा हमें नहीं मिलते, इसलिए जब मिलते हैं इसलिए ये सवाल हम पूछना चाहते हैं आपसे। रोज मुलाकात हमारी नहीं होती। जी हाँ, लेकिन what event have you come from, madam? इवेंट से जुड़े सवाल पूछ सके हैं सर, पूछ चुके हैं ऑलरेडी सभी लोगों ने। ये सवाल जायज था इसलिए पूछा, आपने अपने हिसाब से आंसर किया। थैंक यू सो मच। दिया मैंने आपको जी। थैंक यू। आई डोंट नो वेदर आई होप दैट दिस इज द राइट प्लेटफॉर्म टू आस्क यू अबाउट, बट ऑब्वियसली यू ऑल आर अवेयर अबाउट व्हाट्स हैपनिंग इन द इंडस्ट्री। देयर इज अ ह्यूज अप्रोर अबाउट द इंडिया मी टू मूवमेंट दैट हैज बीन हैपनिंग, द तनुश्री दत्ता नाना पाटेकर कॉन्ट्रोवर्सी। व्हाट इज योर आइडिया? बिकॉज बोथ ऑफ यू हैव ऑलवेज टेकन अ स्टैंड, अनुष्का स्पेशली यू हैव बीन अ power for a lot of women in the industry, taken a very very strong stand. So your viewpoint on it, I know that everybody will say that, you know, we are not aware of the legalities of the issues, and we are completely we know that that's the point of it, but as a woman, as a man, and you know, taking a stand, what is your stand on this issue? I think Varun has already made a stand on it. I'll tell you something. Not just as a woman, I think even on an individual level, your workplace has to be the safest environment you're in after your house, right? And you should not feel threatened or in danger while performing your duties, whatever profession you might be in. You have to feel safeguarded. So yes, it's very frightening to know the details that have come out. And let me also add that for Tanushree Dutta to speak up about this, it's not easy. It takes a lot of courage to come out there and say these things, knowing the tide that you're going to be against when you come out and speak, you know, and that's the reason why a lot of people don't even speak. But the fact that she's doing that and she's having the courage to speak, it's our duty collectively, the industry, the media, the people, or everyone, to just respect the woman when she's speaking, to hear her out, and to not get into value judgments, character analysis, and all those other sorts of things that have been happening. I do understand that it's a legal matter at the moment, and eventually the truth will get out, and then that's fine. But if someone is choosing to come out there and put themselves out there so much, the least we can do is hear them out and be respectful about it. And I do hope, as a woman, and I'm not going to say just as a woman, I'm sure even Varun would agree with me, all of us in this platform here, everyone will agree that
if this would encourage women to come out and speak about the things that they face, because it's not like it doesn't happen, and it's not like it doesn't happen everywhere, you know. So I think it'll be nice if this sort of an environment is created, where atmosphere is created, where women feel safe to come out and speak. You know, it's almost about care at the workplace. You know, it's a basic thing that tomorrow, if I'm doing a film with anyone, and I don't want to make this only about gender, but if suppose we all are going somewhere and there's a big crowd and someone's getting pushed around, I will want to come and see ki yaar, aap log theek ho, kuch hua nahi. And similarly, that will be their emotion towards me. Aap log theek ho. And I mean this even with the press, because aaj paparazzi mein bhi bahut ladkiya kaam karti hai. So, you know, I want to tell ki ye log aapka bhi duty hai ki aap jo ladkiya hai, kabhi kabhi aapke saath khadi hai, dhakka mukki hota hai, hum log ko bhi pata hai. You have to take, aap log bhi dhyan rakhte ho. I've seen that. Jo journalist hai ya anywhere, all these things do happen, but we have to be careful, you know, कि जो हमारे साथ लोग होते हैं हम लोग उनका ख्याल रखें, या कुछ गलत होते देखे तो हम उसका ख्याल रखें. So I'm just saying कि आप मेरे फिल्म सेट पे अगर ये ऐसा कुछ हो रहा है तो I will anyway go and try and prevent this from happening, stop it. You cannot let violence take over. What the matter is should be investigated. I think we have a great law and order in our country. The law and order should take its course and investigate the matter. Let's not jump to conclusions, but there is some stuff going around on the internet, so let's investigate this matter, you know, and let's get a conclusion, because baatcheet to bahut ho gaya na iske bare mein, abhi kitna baat karenge. Let's get a conclusion to this matter, let the law take its course and let's get a conclusion. Bas I think hum log apna raaye dekhe, koi apna raaye dege, koi fayda nahi hai. Let's get a conclusion. I think the law needs to step in now. Thank you, so sorry. Okay, ladies and gentlemen, I'm so sorry to interrupt the media while they're asking our question, but this has already been addressed. May I kindly request you, as a courtesy to the reason why we are here, to maybe ask a question that is related to the afternoon today? We understand your point of view as well, but this is against an important issue as well. That's exactly what I just said. That's exactly what I just said, that hear someone out when a woman is putting herself out there. She's putting herself out there knowing how vulnerable she is. So that's, I actually answered your question. I did mention that in my answer, and that's the most important thing. And that's the most important thing according to me also in this issue, that you cannot get into character analysis. You cannot be posting her pictures, even as media. Don't post her pictures in like clothes just to make her, like, you know, just to taint her a certain image towards her. Don't do stuff like that. Like, a lot of people in the media are also doing that. So let's all collectively be responsible for something like this. Now, you can't just, everyone, trust me, if something like this happens, it's the environment that is to be blamed. It's not any particular person. An environment breeds people who, you know, who do the wrong things. See, the biggest thing is this happened in 2008 and we are reacting in 2018. That's, I think, not a good sign for anyone. Don't question those things also. Why is it happening so late and this? You know, that's also not right. If justice has not been served, then it can happen anytime. अच्छा विवेक, मी टू मूवमेंट चल रहा है बॉलीवुड में और मेनका गांधी ने भी, अभी यूनियन मिनिस्टर ने सपोर्ट किया है मी टू मूवमेंट को, जो तनुश्री दत्ता को लेकर भी कंट्रोवर्सी चल रही है, आपका क्या राय है इस बारे में? मैं यही कहना चाहूँगा कि चाहे बॉलीवुड हो, चाहे हॉलीवुड हो, कहीं भी हो, चाहे फिल्म का स्पेस हो, या चाहे ऑफिस की स्पेस हो, या चाहे जर्नलिज्म की ऑफिस हो, हमें हमारी जो लेडीज़ हैं, हमारी जो औरतें हैं, जो गर्ल्स हैं, उन्हें सुरक्षित महफूज फील कराना ये हमारी जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, नॉट ओनली एज मैन बट एज अ सोसाइटी, एक समाज के तौर पर भी ये हमारी जिम्मेदारी है. तो चाहे वो हमारी इंडस्ट्री हो या चाहे वो आपकी इंडस्ट्री हो, लेडीज़ को एक रिस्पेक्ट और एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी एंड इक्वालिटी होना बहुत ज़रूरी है. मैं हमेशा कहता हूँ कि इंडिपेंडेंस मिल गई हमको, 70 साल हो गए, लेकिन इस देश में इतनी सारी औरतें हैं, लड़कियाँ हैं, जिनको अभी भी इंडिपेंडेंस नहीं मिली. और ये जो कोई भी बिजनेस में, किसी भी इंडस्ट्री में, चाहे कोई कितना भी बढ़िया हो, कितना भी सक्सेसफुल हो, मुझे लगता है कि वो पावर, वो मकाम को गलत इस्तेमाल करना, उसका, उस पावर का शोषण करने के लिए इस्तेमाल करना, किसी पे दबाव डालने के लिए इस्तेमाल करना, लॉबीज़म और ये जो चलता है, लोगों के ऊपर प्रेशर डालना, काम से निकलवा देना, ये कर देना, ये सब अब हट जाना चाहिए. आई थिंक एक बहुत पॉजिटिव चीज़ होती है, कभी कभी एक पर्ज होता है ना, जैसे मीटू में हुआ है, एक पर्ज हुआ है कि सिस्टम साफ हो गया वहाँ पे. मुझे भी लगता है कि हमारे यहाँ भी, सिर्फ बॉलीवुड में ही नहीं, बल्कि हर बिजनेस में, हर
फील्ड में ये पर्ज होना ज़रूरी है। अब हम बॉलीवुड की बात करते हैं, लेकिन यही चीज़ हम जब अपने दोस्तों से बात करते हैं जो जर्नलिज्म में हैं, मीडिया में हैं, उनसे भी हमें यही बात सुनने को मिलती है। स्पोर्टिंग फ्रेटर्निटी में हैं तो स्पोर्ट्स फ्रेटर्निटी में भी लोग हमसे यही बात करते हैं। जब मैं बड़े बड़े जो सक्सेसफुल स्पोर्ट्स पर्सन हैं उनसे बात करता हूँ तो वो भी अपनी स्ट्रगल के बारे में बताते हैं। तो ये जो अब्यूज़ ऑफ पावर है इसे तो बिल्कुल ही मना कर देना चाहिए, बंद करना चाहिए और रेपरकशन होना चाहिए। आजकल चल रहा है वुमेन इक्वालिटी का और अबाउट काफ़ी सारी चीज़ें की जस्ट स्पीक अप, ज़्यादा नहीं बोलूँगी उसके बारे में, यही बोलूँगी 2018 में, अभी भी 2019 में हम पहुँच ही गए, अभी भी बहुत दुख होता है कि जब एक औरत अपने बारे में बात करती है कि मेरे साथ ये हुआ, मुझे इसने छेड़ा उसने छेड़ा, तब भी उसे दबाया जाता है, पहले बोलते हैं हाँ चल पहले की बात क्या बोल रही है, या फिर कोई उसे सपोर्ट नहीं कर पाता। तो आई थिंक बहुत ज़रूरी है कि सब मर्द एक साथ जुड़ें, और उसी मुझे पता है आप वही टॉपिक पर बोल रहे हैं, तो मैं सबसे ज़्यादा खुश उस टॉपिक पर ये हूँ कि फरहान अख्तर ने बहुत स्ट्रांगली बोला है वुमेन हर कोई हम एक साथ जुड़े हुए हैं, बट फरहान अख्तर ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग, अभी से नहीं, फरहान अख्तर ने हमेशा से वुमेन एम्पावरमेंट के लिए, लड़कियों के लिए बहुत ही फोकस रखा है, एंड उन्होंने इस बार भी बोला, मैं चाहूँगी पूरी इंडस्ट्री क्या बल्कि पूरी दुनिया इस चीज़ के लिए जुड़े, बिकॉज अब्रॉड भी अभी तक ये हो रहा है, अगर आप देखें हॉलीवुड में भी यही चल रहा है कि कितनी औरतें पहले जिनके साथ हैरेसमेंट हुई वो बोल नहीं पाई क्योंकि काफ़ी लोगों ने उन्हें बोला दब जाओ, काफ़ी लोगों ने बोला अरे आगे काम नहीं मिलेगा मत करो, मगर अब ये बहुत अच्छा है कि अब ये इनिशिएटिव नहीं मैं बोलूँगी कि मतलब अब इतनी हिम्मत औरत में आ पा रही है और कम्युनिटी की वजह से कि अब वो आगे बढ़ के अपने बारे में बोल पा रही है। शी नहीं, आई थिंक एवरी वुमन शुड गेट जस्टिस, या बिकॉज ऐसा नहीं है, और मैं बस हमारी इंडस्ट्री की नहीं, हर इंडस्ट्री में हर लेवल पे होता है कि यू नो आदमी लोग अपना मतलब अपनी पोजीशन का फ़ायदा उठाते हैं, और मैं हर लेवल की बात कर रही हूँ, ये हर लेवल पे होता है। आपको एक मैनेजरियल लेवल पे भी कोई बोलेगा अरे मैं आपको काम दे सकता हूँ, आपको पोजीशन दे दूंगा, ये करो वो करो, आई जस्ट थिंक पहले जैसे मैंने बोला पहले औरत डर जाती थी पहले क्योंकि उन्हें लगता था एक हिस्ट्री की बात होती थी, बट अब हर स्टोरी लिखी जाएगी। मैं ऑनेस्टली मैं मीडिया का थैंक यू बोलना चाहूँगी, मैं निर्भया कांड से लेके अब तक मैं बात करूँगी, निर्भया कांड भी इतना बड़ा, हम सब जुड़े, हम सब ने कैंडल मार्च की, ये किया वो किया, मगर अगर मीडिया का सपोर्ट नहीं होता, आपको सच बताओ तो चीज़ें दब जाती हैं, मीडिया के सपोर्ट से ही नेशन वाइड वर्ल्ड वाइड स्टोरी जाती है, और वैसे ये स्टोरी भी है, स्टोरी क्या ये हर जगह हो रहा है, मगर अब मैंने जैसे बोला अब इतनी हिम्मत आ पा रही है कि बाहर आके लोग बोल पा रहे हैं, और मीडिया की वजह से ही हर घर घर में न्यूज़ पहुँची कि अच्छा ये भी हो रहा है, तो इंसान को, मेरे फादर इंडस्ट्री में, उन्हें खुद मतलब कि उनकी बेटी इंडस्ट्री में, उन्हें खुद नहीं पता होगा कि ऐसा सब भी होता है इंडस्ट्री में, मगर जैसे मैंने बोला आप लोगों का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है ताकि घर घर में लोगों को पता चल पाए ऐसा भी होता है, और हर औरत को और हर माँ बाप भी अपने बच्चों को हिम्मत दे पाए कि अगर ऐसा कुछ हो तुम हमसे बात कर सकते हो, पुलिस के पास जा सकते हो, यू नो अपने दोस्तों से बात कर सकते हो। कुछ नहीं एडवाइस देना चाहूँगी, बस ये बोलना चाहूँगी एक औरत को औरत के साथ जुड़ना चाहिए, क्योंकि एक औरत ही है जो एक औरत को देख के बोलती है अरे ये स्लट है ये होर है, एक मर्द नहीं बोलता कभी ये, मगर मर्दों को तो बोलता है हाँ 10 औरतों के साथ सोया ना वेरी गुड, अगर औरत का डिवोर्स भी हो जाता है तो बोलते हैं डिवोर्स हो गया कहाँ जाएगी क्या करेगी, तो मैं बस ये बोलूँगी एक औरत अगर औरत के साथ जुड़े ना तो हम हिंदुस्तान का पूरा पूरी दुनिया बहुत आगे जा सकती है। आई थिंक इसीलिए वॉर्स जो आई थिंक अगर औरतें बन जाए ना हर कंट्री की प्राइम मिनिस्टर तो झगड़े होंगे भी नहीं क्योंकि हम लोग यू नो सब शांति से रखेंगे, क्योंकि औरत में जो ममता होती है वो आदमी में नहीं हो सकती, मगर आई थिंक औरत को औरत के साथ जुड़ना बहुत ज़रूरी है। दैट्स ऑल, थैंक यू सो मच, थैंक यू। रिस्पेक्ट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वर्क प्लेस में, एक औरत के लिए, एक मर्द के लिए, एक बच्चे के लिए, और हमें अपनी इंडस्ट्री सेफ करना है, वी हैव टू मेक इट सेफ फॉर वीमेन मैन एंड चिल्ड्रन, एंड हर इंसान को इक्वल रिस्पेक्ट दिया जाना चाहिए, एंड मतलब आई डोंट नो टू मच अबाउट दैट इशू, तो मैं बहुत खुल के नहीं कहना चाहूँगा उसके बारे में, कवर तो हो रहा है हर जगह, बट आई जस्ट स्पीक अबाउट द रिस्पेक्ट फैक्टर, एंड अगर कोई इंसान इसके बारे में बोल रहा है खुल के, आई थिंक वी शुड हियर दैट पर्सन आउट, एंड यू इट टेक्स ग्रेट करेज टू टॉक लाइक दैट, सो आई अपलॉड दैट करेज, थैंक यू। मुझे लगता है कि सेफ़ वर्किंग प्लेस हर इंसान आदमी या औरत उनका हक है,
सेक्सुअल हैरेसमेंट एट द वर्कप्लेस हमारे समाज और हमारे देश का एक बहुत बड़ा मुद्दा है जिसे बहुत कम अटेंशन मिलता है और बहुत कम सीरियस बातचीत होती है इसके बारे में और हम ज़्यादातर करके एक्चुअली अनअवेयर रहते हैं इसके बारे में. मुझे लगता है इस मुद्दे पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन पॉसिटी है. सो आई थिंक दैट अच्छी चीज़ है कि ये बातें बाहर आ रही हैं और हमें बहुत एक रिस्पॉन्सिबल तरीके से इसके बारे में बात करनी चाहिए और एक करेक्टिव रूप से अपने वर्क प्लेस को सेफ बनाना चाहिए. एंड जैसा कि मैंने इस बारे में ट्वीट भी किया है. सो या मेरा क्वेश्चन आप तीनों से है, विपुल जी, परिणीति एंड अर्जुन. आप सब लोग इस इंडस्ट्री का हिस्सा हैं और अगर इस इंडस्ट्री में कुछ भी हो रहा है तो हम आपसे वो क्वेश्चन पूछना चाहेंगे. हाल ही में जो तनुश्री ने आरोप लगाए हैं, दत्ता ने आरोप लगाए हैं नाना पाटेकर पे, सिर्फ ये जानना चाहूँगी, आपने ट्वीट भी किया है परिणीति, आपने सपोर्ट भी किया है, क्या आपको लगता है ये एक मी टू मूवमेंट इंडिया स्टार्ट होने वाला है? क्या आपको लगता है और अदाकाराओं को सामने आकर के इस बारे में बात करनी चाहिए? आपका ओपिनियन, अर्जुन जी आपका एंड विपुल सर आपका. ऑनेस्टली आई रियली होप कि ये मी टू मूवमेंट का स्टार्ट नहीं है क्योंकि इसका मतलब ये होगा कि ऐसी बहुत सारी स्टोरीज़ हैं एंड आई रियली होप ये फर्स्ट एंड लास्ट स्टोरी है अगर ये सच है तो. सो आई रियली होप दिस इज़ नॉट द स्टार्ट. हैविंग सेड दैट, अगर कोई भी विक्टिम्स हैं, स्पेशली वुमेन इन दिस इंडस्ट्री, एक्ट्रेसेस, अगर किन्हीं के साथ भी ऐसा कुछ भी हुआ है, I said it in my tweet also, I want every woman out there to come out there and speak. Kyunki if they don't speak now, they will forever be suppressed. And personally, I've never gone through such an experience, but God forbid agar ye mere saath hua hota, I would have never kept quiet. So which is why I don't think keeping quiet is the solution ever. This is something very serious that has happened to somebody. If it has happened, again main bol rahi hu, if it has happened, I'm not taking sides because I wasn't there, so I don't know. But if it has happened, it is the worst thing that can happen to a woman. If we can't feel protected in our industry, in our country, then how can I live? How can I do anything? How can I work? So I hope this is all untrue. I hope this has not happened to her. But if it has, then we will all support her. Not only the women, I think all the men are also going to support her. And I really hope this is not the start of a big movement because it will be terrible if there are more stories like this. I think meri do behne hain is industry mein. Aur industry chhodiye, meri do behne yahan pe kaam kar rahi hai, meri aur teen behne bhi hain. As a human being who has sisters, as a human being, I would, in living in this country, I would want that any woman feels safe. अभी क्या है ना, ये शोर शराबे में, ये चर्चे में एक चीज़ मिस हो रही है कि हम देख रहे हैं कि फिल्म इंडस्ट्री है या ये है, ये सब जगह होता है, वो रियलिटी है. आज एक लड़की ने वो हिम्मत दिखाई है कि उसने चर्चा शुरू की है, एक सच्चाई लाने की कोशिश की. अगर वो सच्चाई है तो ज़रूर शी विल विन. वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट, वी हैव टू लर्न टू लिसन फर्स्ट. प्रॉब्लम क्या है ना, हम शोर शराबा चालू कर देते हैं, हम सुनते ही नहीं, तो लोगों को डर लगता है कि यार ये तो बात का पतंगड़ बन जाएगा. दैट गर्ल हैज़ कम आउट एंड स्पोकन अबाउट समथिंग दैट वाज सो that is so dreaded that you think a million times in this country before coming out and speaking about it. So she deserves to be heard before being judgmental, before taking sides, before pointing fingers, before making it a debate, before making it about will this be a movement, will we do that. You have to listen, you have to respect what has happened, you have to understand. Humko process karna padega, ye hum sab pe ungli uthai gayi hai, ye film industry pe nahi hai, aapke profession mein bhi hota hoga ye, par kisi ne aaj tak baat nahi ki kyunki print mein aur media mein wo charcha nahi hoti. हिंदुस्तान के कोने कोने में ये इशू है. वी ऑल हैव टू इंट्रोस्पेक्ट एज ह्यूमन बींग्स, एज मैन वी हैव टू गिव इक्वालिटी टू वुमेन, वी हैव टू अलाउ अ सेफ वर्किंग एनवायरनमेंट. आई फील सो प्राउड इन दिस एनवायरनमेंट वेर आई सिट विद ऑल ऑफ यू ऑल, देयर आर मोर वुमेन देन मेन हियर ऑन अ डेली बेसिस व्हेन आई डील विद द मीडिया. हम जब सेट पे होते हैं, आज देयर आर असिस्टेंट्स हु आर गर्ल्स, आई फील सो हैप्पी देयर आर टेक्नीशियंस हु आर गर्ल्स, बट वी हैव टू क्रिएट दैट एनवायरनमेंट वेयर वी अलाउ दिस टू बी अ कंट्री वाइड सिचुएशन. यस, आवर इंडस्ट्री हैज हैड दिस मोमेंट and we need to introspect, there is no two ways about it. Hame sunna padega, samajhna padega, dhyan dena padega, and we have to make sure aisi kahaniyan agar maujood hai, they should all feel safe to speak about it. But at the end of the day, we have to stop making noise about it for the wrong reasons. If we are making noise, we must make noise for the right reasons, and we all are part of a country and a community. So don't point fingers at anybody. We all need to make sure that we don't allow this to happen to anybody ever again, otherwise we are all failing on a daily basis. See, as far as this case is concerned, or any such case is concerned, I believe
जब जिस इंसान को सच्चाई ना पता हो उसे अपना ओपिनियन देना नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें दो लोग इन्वॉल्व हैं और अगर आपका ओपिनियन गलत है तो आप किसी ना किसी इंसान के साथ नाइंसाफी कर रहे हो. व्हाट आई फील इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इज़ दैट दिस शुड बी इन्वेस्टिगेटेड बाय कॉप्स ऑन अ वेरी वेरी अर्जेंट बेसिस. एंड वंस वी रियलाइज व्हाट इज़ राइट इन दिस केस, आफ्टर दैट एवरीबडी हैज़ टू स्टैंड अप एंड फॉलो अप एंड मेक श्योर that the right justice is done to the person who has suffered. And it could be anybody. But before that, मैंने कहीं कुछ सुना, मैंने कहीं कुछ पढ़ा, मैंने कहीं कुछ देखा और मैंने एक जजमेंट बना के कुछ बोल दिया, वो मुझे लगता है कि हम किसी ना किसी के साथ नाइंसाफी करेंगे और वो नहीं होनी चाहिए, बिकॉज इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट इशू बिटवीन टू पीपल एंड whomsoever इज रॉन्ग दैट कॉप्स मस्ट फाइंड आउट. And once you find out, then there should be no stopping in making sure that the guilty is punished very, very severely. We'll have the last question for the evening. This will be the last question. तरह से सारी companies में sexual harassment को लेके एक policy बनी है. क्या हमारे film industry में ऐसी policy है? और अगर नहीं है तो क्या बननी चाहिए और क्या चीज़ें होनी चाहिए? आपको एज ए सीनियर डायरेक्टर और काफ़ी टाइम से आप हैं इंडस्ट्री में, आपको क्या लगता है क्या स्टेप्स होने चाहिए? देखिए, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि फिल्म इंडस्ट्री के अंदर दो इंडस्ट्रियाँ हैं. एक वो इंडस्ट्री है जो जेन्युइन फिल्म मेकर्स, आर्टिस्ट, जेन्युइन टेक्नीशियन, इन सब की बनी हुई है, वहाँ पर ये इशूज़ नहीं होते. एक और इंडस्ट्री है जहाँ पर हर तरीके का स्कैम हो और ये सारी वारदातें वहाँ होती हैं. इसीलिए आप कभी ये नहीं सुनते कि किसी बड़े फिल्म मेकर के साथ, कभी कभी कोई किस्सा कहीं भी हो सकता है, लेकिन आप अगर इतने सारे बड़े फिल्म मेकर ये सब कर रहे होते या एक्टर्स ये कर रहे होते तो फिर तो ये रोज़ छपता. तो इंडस्ट्री में भी एक जो जेन्युइन फिल्म मेकर, जेन्युइन लोगों की इंडस्ट्री है, वहाँ पर ये सब नहीं होता. जो स्कैमस्टर्स वाली इंडस्ट्री है उसको आप कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि वो कौन सी फिल्म कब बनाते हैं और कब रिलीज़ होती है ये किसी को पता भी नहीं होता. साल में 250 फिल्में रिलीज़ होती हैं, आपको 50, 60, 70 फिल्मों के ऊपर पता भी नहीं होगा कब कौन सी फिल्म आई और चली गई. अब वो एक अलग ही दुनिया है और वो दुनिया में कोई भी लड़की ना फंसे ये हमारी प्रार्थना भी होती है और हम कोशिश भी करते हैं. इनफैक्ट कुछ टाइम पहले मुंबई मिरर में एक आर्टिकल भी आया था, जब हमारे जो को प्रोड्यूसर हैं आशीन शाह, उन्होंने ऐसा एक रैकेट देखा होते हुए और वो हम उन्होंने उनको पकड़ा, उनके पीछे दौड़े भी, सब कुछ हुआ था. तो जो हमारी इंडस्ट्री के अंदर लोग हैं, हम पूरी कोशिश करते हैं कि ये सब ना हो. सब्सक्राइब टू बिस्कुट टीवी एंड प्रेस द बेल आइकन ऑन योर यूट्यूब ऐप एंड नेवर मिस अनदर बॉलीवुड अपडेट फ्रॉम बिस्कुट टीवी.